तो दोस्तों, क्या आपको पता है हमें छींक क्यों आती है? तो दोस्तों, छींक या स्नीज के पीछे भी साइंस है। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि नाक या नोज के अंदर एक म्यूकस झिल्ली होती है, या दूसरे शब्दों में बताऊं तो नाक के अंदर एक मेम्ब्रेन होती है। जब इस झिल्ली की नर्व्स में सूजन आती है तो उसमें खुजलाहट होती है, तो इस वजह से हमें छींक आती है। वैसे तो नर्व्स में सूजन जुकाम के कारण आती है, और कभी कभी कोई पदार्थ नाक के अंदर चले जाने से नर्व्स को अनकंफर्टेबल महसूस होता है। तब इस पदार्थ को बाहर निकालने के लिए हमें छींक आती है। आपको सुनकर हैरानी होगी कि कभी कभी छींक होते टाइम वो बाहर 160 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से निकलती है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए। थैंक यू। जय हिंद।